Bismillahir Rahmanir Rahim. Let me go for the questions. May, June 17, 12 variant. When a businessman introduces capital, when a businessman introduces the capital, into the business, the transactions is debit the cash and credit the capital. Agreed. Of which accounting concept is this an example? Business entity concept. Another name, accounting entity concept. Or another name, separate entity concept. Three name of this concept. Owner alag hai, business alag hai. Hum owner ke liye kaam kar rahe hain, business ke liye kaam nahi kar rahe. Is the correct answer. Which of the accounting, which are the examples of the accounting equation? Asset equals to capital plus liabilities, capital equals to asset minus liabilities, liabilities is equals to asset minus capital. These are the three basic possibilities. One is not allowed. Number two, capital is asset plus liabilities, not allowed. Capital is asset minus liabilities, yes, B only. Next, number third, Amitav purchases a van costing 20,000. He provided old van with a book value of 8,000 in part exchange. Sir, exchange ho raha hai, purana wala van deke main naya wala van le raha hun. There was a profit of 1500. Aaiye main disposal account bana ke samjha dun. Pehle to main bana deta hun normal disposal account kaisa hota hai. कितने का एसेट था, कितना डेप्रिशिएट हो गया, कितने का बेच दिया, लॉस हुआ या गेन. सर अगर एक्सचेंज होता है ना, सो कैश की जगह ट्रेड इन अलाउंस आता है. कैश की जगह एक्सचेंज अलाउंस या ट्रेड इन अलाउंस आता है. अदर थिंग वुड रिमेन द सेम, गेन लॉस. अब एसेट की कॉस्ट और एसेट की डेप्रिसिएशन, इन दोनों की जगह एक कॉमन टर्म यूज हो सकती है, दैट इज नेट बुक वैल्यू. तो 8000 का एसेट था, 1500 का आपको गेन हुआ, एक्सचेंज अलाउंस कितना बना 9500. एंड what they ask for, they ask for the cash outflow. तो उसकी equation मैं आपको बना देता हूं. इसकी equation होती है new purchase of asset is equals to old NDV plus cash paid. अब आपको कैश पेड चाहिए तो न्यू परचेज में से ओल्ड एनडीवी माइनस कर दो तो आपके पास कैश आउटफ्लो आ जाएगा. राइट हो गया मेरा बेटा. तो न्यू परचेज है 20,000 की, इसमें से ओल्ड एसेट की एनडीवी हमने 8000 दिया हुआ था. सॉरी, नॉट लाइक दैट. Exchange allowance plus cash paid. Exchange allowance plus cash paid. तो exchange allowance इसमें से आप minus करोगे. Exchange allowance कितना निकाला है आपने? 9500. So the answer is 10,500. Bravo is the correct answer. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं. याद रखिएगा बेटा कैलकुलेशन को, ये मैंने ब्लैक से फॉर्मूले लिखे थे आपकी आसानी के लिए.
Net book value DVI starting maybe, ending maybe. The asset was sold for 20,000, had a profit of 5,000. इसमें भी हम disposal account बनाएंगे और disposal account बनाकर disposal account हम इसमें बनाकर NBV निकालेंगे. So, my dear, इसमें भी disposal account बनाकर हम लोग निकालेंगे. Asset हमने बेचा है 20,000 का और profit हो रहा है 5,000 का. तो यहाँ हम NBV निकाल लेंगे. पहले NBV आ रही है 15 NBV आ रही है. तो अब आप बनाओ NBV का account. ये हमने कई दफा पहले बनाया है NBV का account. MCQs में तो बहुत ज्यादा आता है ये. बैलेंस ब्रॉट डाउन एनबीवी, कैरिड डाउन एनबीवी, डिस्पोजल एनपीवी. ये इन तीनों चीजों की यहाँ पर एनपीवी आती है. और जो न्यू एसेट परचेज होता है वो यहाँ डेबिट साइड पर आता है. इसे सॉल्व करकर हम इसमें से बी यहाँ राइट साइड पर डेप्रिसिएशन. अब आप चेक करो एग्जामिनर मांग क्या रहा है. एग्जामिनर आपसे मांग रहा है एक्सपेंडिचर ऑन न्यू एसेट, यानी ये मांग रहा है वो. सॉल्व कर लें जल्दी से, जल्दी सॉल्व करके मुझे बताएं इसका आंसर क्या हो.
Yes, sir. Did you draw the answers? Thank you. So the correct answer is 3000. A is the correct answer. Now let me move. Number 5, suspense account was opened. The suspense account opened ho gaya hai. What, which items would entered in the suspense account? So in 4 mein se koi 2 hain jinmein suspense aa raha hai. Aaiye padh lete hain. Motor repairs was credited to motor vehicle account. No sir, isme suspense nahi aayega. Motor repaired lana hai. Sorry, motor repairs were credited to motor vehicle account. Oh wow, what a nice error. ये लग रहा था error of principle है, ऐसा नहीं है भाई, posting error है. Motor repair debit करना था, motor vehicle credit कर दिया, तो motor vehicle आपने गलती से credit कर दिया. अब सही करने के लिए motor repair और motor vehicle दोनों debit करूँगा, credit कुछ भी नहीं है तो suspense करूँगा. Second, a payment of electricity was debited to electricity account as 2500 instead of 5200. Yani electricity ko aapne kam debit kiya hai. Ab electricity ko further debit karenge aur credit kuch bhi nahi hoga kyunki yahan sirf galti electricity ki hai. To 1 and 2 dono mein suspense mil gaya, baki padhne ki zarurat hi nahi hai. Number 6, which item appeared in sales ledger control account? Cash discount allowed? Yes. Credit sale? Yes. Payment to payable? No. Return inverse? Yes. 1, 2, and 4. Next, number 5. What is a net current liabilities? Again, net current liabilities ke liye current asset minus current liability hi karna hai aapko. Aaiye solve kar le zara. Bank loan nahi aayega. Other payable, yes, minus 1880. Bank overdraft, yes, 11600. Capital, no. Drawings, no. Inventory, 14610. Other receivable, yes, 1420. Trade payables, yes, 14110. Trade receivable, yes, 9050. Now you solve this, you will get the answer in minus. That is net current liabilities. Isliye minus mein answer aayega. Current liability zyada hai, current assets kam hai. Get it quickly, calculators. Calculators. One, 4, 6, 1, 0 plus 1, 4, 2, 0 plus 9, 0, 5, 0 minus 1, 8, 8, 0 minus 1, 1, 6, 0 minus 1, 4, 1, 1, 0 minus 25, 10. Bravo is the correct answer. Next, number 8. The following items are recorded in the cash book. Following items are entered in the cash book but not yet in the bank statement. Check drawn, unpresented. Check banked, uncleared. The cash book shows a bank balance of 2600 credit. 2600 credit, yani negative balance hai. उल्टा जाकर आपको फाइंड आउट करना है बैंक स्टेटमेंट बैलेंस. उल्टा जाते समय सिर्फ ये वाली वैल्यू अपना सेम साइन में होती है, बीच वाले साइन ऑपोजिट हो जाते हैं, प्लस वाला माइनस और माइनस वाला प्लस. 150 पॉजिटिव बैलेंस आ रहा है तो बैंक स्टेटमेंट का पॉजिटिव क्रेडिट होता है. बैंक स्टेटमेंट का पॉजिटिव क्रेडिट होता है. दैट इज ए इज द करेक्ट आंसर. नंबर 9, व्हाट शुड बी द कैपिटल एट एंड?
सर ये वही क्वेश्चन है इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स वाली कैपिटल एट एंड एट ड्रॉइंग्स लेस कैपिटल एट स्टार्ट लेस एडिशनल कैपिटल इज इक्वल्स टू प्रॉफिट अब हमें इसके अंदर कैपिटल एट एंड कैलकुलेट करना है तो प्रॉफिट माइनस ड्रॉइंग्स प्लस कैपिटल एट स्टार्ट प्लस एडिशनल कैपिटल नाउ सॉल्व दिस इक्वेशन The profit we have 24,000. The drawings 19,500 minus 1,100. Dono drawings hain. Private vehicle transfer to the business. Additional capital hai. Capital at start 19,800. Now you need to solve this equation. Calculators. E 29 200 आ रहा है आंसर चेक कर लें नंबर 10 पे आ रहा है सर प्रॉफिट दिए हुए कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड दिया हुआ है नंबर 10 पे आ चुके हैं हम लोग एयर वन एंड एयर टू What they are asking the profit again, air one, cost of goods sold, profit. Okay, the owner then discovered that at the end of the year, one, air one, the value of inventory was overstated by 2000. Yaad rakhiyega, a clothing inventory has a direct relationship with profit. Agar clothing inventory zyada ho gayi, to profit bhi zyada ho jayega. ज़ाहिर है इनके बीच में एक और चीज होती है कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड जो कि ऑपोजिट होता है वो कम हो जाएगा तो अगर द ओनर डिस्कवर्ड एट द एंड ऑफ ईयर वन द इन्वेंट्री वॉज ओवर स्टेटेड तो कॉस्ट ऑफ गुड सोल्ड 2000 रुपए से सो 2000 रुपए से आपका प्रॉफिट बढ़ गया होगा सॉरी करेक्शन करनी है आपने प्रॉफिट ज्यादा हो चुका होगा तो मैं माइनस करूंगा एयर वन से और इसमें प्लस कर दूंगा राइट हो गया सर 2000 रुपए से मैंने प्रॉफिट ज्यादा कर दिया होगा तो माइनस कर रहा हूं कॉस्ट ऑफ सेल 2000 से कम हो गया होगा अब मैं ऐड कर रहा हूं ईयर वन के अंदर अच्छा एक साल का क्लोथिंग इन्वेंट्री अगले साल का ओपनिंग इन्वेंट्री होता है और ओपनिंग इन्वेंट्री अगर ज्यादा हो जाए तो कॉस्ट ऑफ सेल भी ज्यादा हो जाता है और प्रॉफिट कम हो जाता है आइए सर एयर टू में क्या इंपैक्ट आएगा 40 के बजाय आपका प्रॉफिट कम होकर 40 और कॉस्ट ऑफ सेल कम हो गया होगा तो अब मैं ऐड करूंगा ना यार कम हो गया होगा तो अब सही करने के लिए करेक्शन पूछ रहा है ये करेक्शन याद रखिएगा इंपैक्ट नहीं पूछ रहा इंपैक्ट ये होता है अब करेक्शन करने के लिए क्या करूंगा प्रॉफिट कम हो गया होगा अब मैं ऐड करूंगा कॉस्ट ऑफ सेल बढ़ गया होगा अब मैं कम करूंगा 11. Sam was unable to conduct a physical count of inventory at the year end 16. तो थर्ड को ये बैकवर्ड वाली अकाउंटिंग आ गई
बैकवर्ड अकाउंटिंग में रिवाइज करा दो तो जल्दी से, हमें आगे वाला स्टॉक दिया हुआ है हमें पीछे लाना है, 3 दिन हमारी काउंटिंग लेट हुई है, 3 दिन हमारी काउंटिंग लेट हुई है, तो इन 3 दिनों में जितना माल आया होगा वो माइनस हो जाएगा, जितना माल गया होगा वो प्लस हो जाएगा, लेकिन कॉस्ट प्राइस के ऊपर, लेकिन कॉस्ट प्राइस के ऊपर। आइए, क्लोथिंग इन्वेंट्री की वैल्यू 11950 आपने निकाल ली इस डेट पर, इस डेट की वैल्यू है ये क्लोथिंग इन्वेंट्री 3 जनवरी की, 3 जनवरी की। अब मुझे पीछे आना है, द कॉस्ट प्राइस ऑन 4th द इन्वेंट्री हैड बीन रिटर्न्ड, द इन्वेंट्री हैड बीन रिटर्न्ड बट इट हैज बीन सोल्ड, the cost price of the inventory was, inventory had been sold, aisa nahi hai bhai, third january inventory had been sold to abdul for 11950 ki bhej di, the cost price was 9560, पांच जनवरी को स्टॉक में माल पड़ा हुआ है 59750, 5 जनवरी को ये फाइनल स्टॉक पड़ा हुआ है, जो सेल कर दिया है वो ऐड हो जाएगा कॉस्ट प्राइस के ऊपर, किस प्राइस के ऊपर ऐड होता है, 5 जनवरी को ये स्टॉक दिया हुआ था, अब आपने सेल कर दिया है इतने का जो इतने का था, तो इन्वेंट्री शुड बी वैल्यूड एट लोअर ऑफ कॉस्ट एंड एनआरवी, तो लोअर कॉस्ट ही होती है, इन्वेंट्री हैड बीन रिटर्न्ड, इट हैड बीन सोल्ड फॉर 2390, द कॉस्ट ऑफ द इन्वेंट्री वाज 11212, सेल्स रिटर्न हुआ है मांग गोदाम में आया है, ये माइनस हो जाएगा 1912, लेकिन कॉस्ट प्राइस पे ही होगा, सॉल्व इट प्लीज, 59750 प्लस 9560 इन्वेंटरी शुड बी मेजर्ड लोअर ऑफ कॉस्ट एंड एनआरवी, हम बढ़ा के नहीं दिखाते इन्वेंटरी, लोअर वैल्यू भी दिखाते हैं, व्हिच आइटम इज नॉट टेकन इनटू अकाउंट व्हेन अ पार्टनरशिप जॉइंस, व्हेन अ पार्टनर जॉइंस अ पार्टनरशिप, बैलेंसेस ऑन द पार्टनर्स करंट अकाउंट, जाहिर है नया पार्टनर आया तो करंट अकाउंट की क्या जरूरत है, ए इज आंसर, 13 एबीसी 3 पार्टनर थे, बी रिटायर हो रहा है, कैपिटल अकाउंट करंट अकाउंट दिए हुए हैं ऑन द टाइम ऑफ रिटायरमेंट, मोटर व्हीकल लेके चला गया 4000, गुडविल 29000 है, भट्टी को कितने पैसे देंगे, आइए मैं ज्यादा समझा रहा हूं आपको, इतना ज्यादा जरूरत नहीं है फिर भी बना देता हूं कैपिटल अकाउंट ताकि ये टॉपिक पूरा क्लियर हो जाए, ए बी सी, सबसे पहले इसके ब्रॉड डाउन डाल दें आप लोग, 60 40 20, साथ साथ इसका करंट अकाउंट भी डाल दें, लेकिन करंट अकाउंट बी का खाली, क्योंकि बी जा रहा है, बी का करंट अकाउंट भी दे देंगे इसको, लेकिन इसका डेबिट बैलेंस है करंट अकाउंट का, जाते जाते भट्टी मोटर व्हीकल ले गया, ड्रॉइंग्स है डेबिट हो जाएगा, फिर गुडविल रेज भी करेंगे, एलिमिनेट भी करेंगे, गुडविल रेज करेंगे, ओल्ड पार्टनर्स एज पर ओल्ड रेशो यानी 39000 को ए बी सी में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे ओल्ड रेशो से, 39000 मैं सिर्फ बी का निकाल रहा हूं, ये है 3/6, 2/6 एंड 1/6, सिर्फ बी का कैलकुलेट कर रहे हैं, 13000 एलिमिनेट करते वक्त बी को नहीं मिलेगा, ए और सी को मिलेगा, मुझे सिर्फ बी का बैलेंस निकालना था, एग्जामिनेशन हॉल में मुझे टाइम वेस्ट नहीं करना, तो मैं टाइम सेविंग टेक्निक भी सिखा रहा हूं,
और आई होप मैंने ये टॉपिक भी आपको समझा दिया कि रेज एलिमिनेट वाला सिस्टम आपको याद आ गया होगा. बी पार्टनरशिप मेंटेन्स कैपिटल एंड करंट अकाउंट बोथ. व्हाट इज द करेक्ट अकाउंटिंग एंट्री फॉर इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ऑफ पार्टनर. बेटा इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो या सैलरी ऑफ पार्टनर हो या प्रॉफिट ऑफ पार्टनर हो, इन तीनों ट्रांजेक्शन की एक ही एंट्री होती है. इन तीनों ट्रांजेक्शन की एक ही एंट्री होती है. एप्रोप्रिएशन अकाउंट डेबिट, करंट अकाउंट क्रेडिट. अगर कैपिटल अकाउंट अलग है, करंट अकाउंट अलग है, तो ये एंट्री बनती है. चाहे सैलरी हो, चाहे प्रॉफिट हो, चाहे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो. तो 14 का सही आंसर है बी. 15. Which statement describes the treatment of purchase of goodwill for a limited company? A tangible asset, tangible तो है ही नहीं ना यार. An intangible non-tangible that can be amortized, correct? Amortization is a term used for intangible asset depreciation. अगर tangible होता है तो वो depreciate होता है, intangible amortize होता है. 16 कंपनी के क्वेश्चंस आ गए. वी हैव अ लिमिटेड टाइम. बोनस इशू भी हो रहा है, राइट इशू भी हो रहा है. इक्विटी इंक्रीज किससे होगी? सर 1,00,000 शेयर थे, अगर मैं बोनस इशू कर रहा हूं 1 for every 5, बीस हजार शेयर्स बनेंगे, लेकिन बोनस से, बोनस इशू करने से नेट एसेट पे या इक्विटी पे कोई फर्क नहीं पड़ता. क्यों सर? शेयर कैपिटल बढ़ता है, शेयर प्रीमियम कम हो जाता है. अब राइट इशू देखते हैं. राइट इशू 1,00,000 पर नहीं, 1,20,000 पे लगेगा. 1 for every 4. 1,20,000 का 1 for every 4 करें तो 30,000 बनता है. तो आप किस प्राइस पर बढ़ रहा है ये? दे आर इशूड एट 0.3. तो टोटल पैसे आपके बढ़ेंगे, वो बढ़ेंगे 9,000. टोटल इक्विटी यानी बैंक डेबिट, शेयर कैपिटल, शेयर प्रीमियम, क्रेडिट, तो ये ओवरऑल अमाउंट 9,000 होगी. शेयर कैपिटल ऑलवेज रिकॉर्डेड एट पार, 7,500. The extra amount goes to share premium. यानि 30,000 into 0.05. Premium कितना है खाली? 0.05. इसका breakup होगा ना? 0.25 share capital होगा, 0.05 share premium होगा. Which statement about ordinary share is correct? Dividends on ordinary shares are an appropriation of profit. Agreed. कोई दूसरी बात समझने की जरूरत ही नहीं है. Who are internal users of accounting information? Customers outsider हैं, directors insider हैं, lenders outsider हैं, shareholders भी बाहर वाले लोग ही हैं. Directors employee हैं ना, इसलिए इनको अंदर वाला समझा जा रहा है. Return on capital employed, operating profit divided by capital employed into 100. ये formula है. Operating profit 16,000 हमें given है. Capital employed के लिए capital ये सब लेना पड़ेगा. 74 into 100, 1600 over 7400, 1000 into 100. That is 21.62%. Next, the following average collection period. Time is short. Average collection period. क्या अब ये भी कराना पड़ेगा? आप कैलकुलेटर से खुद ही कर लें जल्दी जल्दी. 28765.
50 आंसर आ रहा है 28765/209980 × 365. Step cost is a cost which increases equal time intervals. Fixed cost and what were variable? No, cost that are both variable and fixed. No, fixed cost that are always the same. Fixed cost increases certain level. 21 ka D. So, inshallah ta'ala, yahin tak ise continue rakhte hain. Cost of sale hum nikal lenge. Issued nikalna hota hai iske andar bas. Issued ko add kar lijiyega, answer aa jayega. Kuch variable questions reh gaye hain. Isi ke baad wale questions inshallah main next pehle inshallah discuss karta hu. Costing ke MCQs aur aapko assignment bhi mil jayega. Thank you very much. Apna ghar walon ka khayal rakhiyega. यहीं से कल इंशाल्लाह कंटिन्यू करेंगे. अल्लाह हाफिज़.